हेलो अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है गाइस। तो जैसे कि देख रहे हैं आज बड़ा प्यारा मौसम हो रहा है और दिखाता हूँ मैं आपको। पूरी रात तेज़ बारिश हुई है। तो जब तक आप मौसम चेक करें मैं तब तक फ्रेश होके आता हूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं मैं फ्रेश होके आया हूँ और भाई ने सिंधी टोपी पहन ली है, फुल सिंधी बॉय। तो अभी यार दाढ़ी वाड़ी बनवानी है, बहुत बड़ी दाढ़ी हो गई है। और हमारा भाई भी हमारे साथ है, ये देखो। तो बताते हैं फिर आपको। ओके जैसे कि आप देख रहे हैं अभी आए हैं फोटो खेलने। और समी भाई नेक्स्ट मॉर्निंग। अस्सलाम वालेकुम। देख सकते हैं अभी उठे पर बाहर तेज बारिश हो रही थी तो दोस्त आए उठाने। अभी मुंह भी सही से नहीं धोआ। तो देखिए माहौल चेक करें, बहुत तेज बारिश हो रही है सुबह से हैदराबाद में। और ये है कला साहब वकील, कोर्ट में बदमाशी करके आए हैं अभी। तौबा तौबा तौबा। ये देखिए, हेलो सर, ये देखो। भाईजान किधर जा रहे हैं हम? भाई हम जा रहे हैं अभी टंडो जाम। हम जा रहे हैं अभी टंडो जाम। आदिल जमाली को छोड़ने जा रहे हैं। एडवोकेट आदिल जमाली, ये कोर्ट में केस लगा हुआ था, जल्दी फारिग हुए। मौसम भी अच्छा था तो दोस्तों के साथ टंडो जाम जाएंगे, अभी एंजॉय करेंगे। अच्छा, ये भाई भी वैसे वहीं पे ही रहते हैं, उनको छोड़ने भी जा रहे हैं और घूमने भी जा रहे हैं। तो ये देखिए बहुत तेज बारिश हो रही है और दिखाते हैं आपको आगे आगे टंडो जाम जा रहे हैं। और हमने नाश्ता भी नहीं किया। हमारे दोस्त ऐसे ही उठा के आए हैं और बोल रहे हैं कुछ खिलाते हैं तुमको। अब देखते हैं। अभी हम आए हैं समी भाई को उठाने और आए तो मिलवाते हैं समी भाई से आपको। ये देखो हमारा समी भाई आ रहा है बारिश में भीगते भीगते। समी भाई देख मगर प्यार से। हाँ अस्सलाम वालेकुम। तो गाइस सीन है कि आज अचानक प्लान बन गया टंडो जाम जाने का। दोस्त को भी छोड़ना था और वहाँ पे चाय वगैरह भी बहुत अच्छी मिलती है, मौसम भी बड़ा प्यारा था। तो मैंने सोचा व्लॉग बना लूँ, आप लोगों को भी दिखाएं। तो देखिए माजरत अगर कोई कमी हो, क्योंकि अभी हम नए व्लॉगर हैं भाई। थोड़ा बहुत सपोर्ट करेंगे, देखेंगे इंशाल्लाह आगे इम्प्रूवमेंट आएगी। सो जस्ट वेट एंड वॉच। थैंक यू। बस रेडी फिलहाल बाहर जाकर पुसी ने सलाह टिकाड़ा हलू ने दबे ताई फोटो कर जा बात भजन मत छप्पर लगो छप्पर फिल्टर
ये देखिए अभी हम उतरे यहाँ पे, बड़ा प्यारा माहौल है कसम से, बड़ा मज़ा आ रहा है। तो ये देखिए ज़रा, मरी हारी फीलिंग आ रही है। ये देखिए बॉयज अभी डांस कर रहे हैं बाहर। असल में सीन ये है कि हम यहाँ पे इसलिए आते हैं कि यहाँ की चाय बहुत अच्छी मिलती है यहाँ पे, और माहौल भी इतना प्यारा है जैसा मुझे पसंद है, ग्रीनरी हो और गांव वाली साइड हो, इसलिए यहाँ पे चाय पीने खास तौर पे आते हैं। आज तो दोस्त को भी छोड़ना था। उस्ताद चाय अच्छी पिलाना उस्ताद। ओके ओके उस्ताद। हैदराबाद वापस जा रहे हैं, तो इस व्लॉग को अभी करते हैं इधर ही एंड। अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं दूसरे व्लॉग में, दुआ में याद रखना।